যাও যাও ভেতর में যাও না ঢেমনা করে করছ নাকি हेलो एवरीवन। सो गाइस, आज इंट्रो देख के आप लोग समझ गए होंगे कौन सा प्रैंक हम लोग आज करने वाले हैं। सो आज का प्रैंक होगा फट वाला, हाँ पात वाला प्रैंक होगा, ठीक है। और हमारा वीडियो ना बहुत बंदे देख रहे हैं बट सब्सक्राइब नहीं कर रहे, सो प्लीज़ जो भी चैनल में नए हैं सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो में। लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? गजब आदमी है यार, कोट का ना हो रहा है। इतना मादर चोद लड़ा जाओ जाओ भीतर में जाओ मजा हेलो क्या हुआ तुम जाओ ना ढेमना कर করছ নাকি क्या बोला तुम ना ढेमना कर করছ নাকি यहाँ बाथरूम कहाँ मिलेगा? बाथरूम बाथरूम भागने का जगह बाथरूम में उतर इधर इधर किधर? जा बदबू आ रहा है। कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। अरे बाथरूम लगा ये तो ঠিক আছে যাচ্ছি। हेलो काका इधर बाथरूम कहाँ मिलेगा? बाथरूम, मुझे बाथरूम जाना है, वो बहुत जोर से पोटी आया है। अच्छा गजब बेइज्जती है। इतने तेजस्वी लोग हैं हमारे पास, कितने शानदार विचार रखते हैं जी। दिल से बुरा लगता है भाई। काका इधर बाथरूम कहाँ मिलेगा? सामने पहला दुकान है, कितना रुपये लेता है? 10 रुपये लेता है। कल रात में कुछ उल्टा सीधा खा हो गया था, ठीक है, खाना हो गया था, तो इसलिए बड़ा हरामी हो बेटा। इधर नो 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 अभी मजा आएगा ना भिड़ो। ना भोसड़ी के बेटे ओ बेटा मौज कर दी, हाँ मौज कर दी, वाह बेटे वाह, अरे वाह शेर हो तुम तो।